الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تمام تعریفات تسبیحات تحمیدات کبریائی بڑائی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے اور درود و سلام ہو اشرف الخلق اکمل الخلق انور الخلق احسن الخلق احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر. اللہ تعالیٰ کا قول بہت معنی رکھتا ہے کہ ایک مسلمان کے لیے، ایک عابد کے لیے، جب وہ اپنے رب کے آگے جھکتا ہے، جب وہ اپنے رب کو سجدہ کرتا ہے، تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ اس کے قریب ہے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ جس رب کی عبادت کر رہا ہے وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے جب وہ سوال کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے. اس کو پتہ ہونا چاہیے، اس کو یہ حوصلہ ہونا چاہیے، اس کو یقین ہونا چاہیے وہ جو بھی اللہ سے مانگے گا، جب بھی اللہ سے مانگے گا، وہ جیسے بھی اللہ سے مانگے گا، اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ اس کو، کیونکہ اللہ بے نیاز ہے، اللہ فقیر نہیں ہے، اللہ کے خزانے کم نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ غنی ہے، فقیر ہم ہیں. اللہ بے نیاز ہے، ہم محتاج ہیں. ہمارا کام ہے مانگنا، اور اللہ کا کام ہے عطا کرنا. بیماری میں شفا عطا کرنا، کمزوری میں صحت عطا کرنا، تنگی میں رزق عطا کرنا، اور بے چینی میں سکون عطا کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے. کیونکہ وہ رب ہے ہمارا، اس نے ہمیں اس مشکل دنیا کے سفر میں بھیجا ہی اسی لیے ہے. اور اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی بہت سخت ہے، تو ہمیں اپنی رہنمائی اور اپنی ترجمانی کے لیے اللہ کی طرف لوٹنا چاہیے. لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا ایک رشتہ ہے. ہر انسان کا اللہ کے ساتھ ایک کنیکشن ہوتا ہے، ایک ربط ہوتا ہے. اس کو آپ خالق مخلوق کہہ لیں، لیکن جب بات آتی ہے، جب انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے، جب وہ مسلمان ہوتا ہے، مومن ہوتا ہے، محسن ہوتا ہے، اللہ کے قریب ہوتا ہے، تو جب بات آتی ہے عابد معبود کی، جب بات آتی ہے اللہ کا قرب حاصل کرنے کی، جب بات آتی ہے اللہ سے محبت کرنے کی، تو شاید کوئی ایسا مسلمان ہو جو اپنے الفاظ سے یہ کہے، جو اپنے منہ سے یہ الفاظ کہے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں. شاید ہی کوئی مسلمان ایسا ہو جو یہ کہے کہ میں اللہ سے محبت نہیں کرتا. باقی ہر مسلمان اللہ سے محبت کرتا ہے، لیکن بات تو تب ہے، وزن تو تب ہے بات کے اندر، اور اس کے اندر ایسنس آف فلیور تو تب ایڈ ہوگا جب ہمیں پتہ ہو کہ اللہ کس سے محبت کرتا ہے، اللہ کس سے محبت کرتا ہے، اللہ کی محبت کی نشانیاں کیا ہیں. جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا معاملات ہوتے ہیں. اللہ جب کسی کی رسپیکٹ کرتا ہے، اللہ جب کسی کو بچاتا ہے، اللہ جب کسی سے کلام کرتا ہے، اللہ جب کسی کے قریب آ جاتا ہے، تو وہ کون لوگ ہیں؟ جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ واقعہ میں، اولئک المقربون، وہ لوگ اللہ کے مقرب ہیں. مقرب یعنی کہ اللہ کے قریب ہیں. کون ہیں وہ لوگ اور ان کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فی جنات النعیم، ان کے لیے جنت کی نعمتیں ہیں. ثلث من الاولین وقلیل من الاخرین. تو اللہ کے قریب بندے کون ہیں، کون ہیں جنہیں اللہ اپنے آپ سے قریب کرتا ہے؟ یاد رکھیے گا، اللہ کا قرب حاصل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، اس دنیا میں بھی حسن ہے، اس دنیا میں بھی بھلائیاں ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، اور آخرت میں بھی اس کے لیے بھلائی ہے جس کو اللہ کا قرب حاصل ہو جائے. لیکن کیا اللہ کا قرب حاصل کرنا بہت مشکل کام ہے؟ کیا اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا ہر وقت ہی کیا دین میں ہی رہنا پڑے گا؟ کیا ہمیں علم ہی پڑھنا پڑے گا؟ کیا اللہ کا قرب حاصل کرنا اتنا مشکل ہے کہ انسان اپنا گھر بار چھوڑ کر پہاڑوں میں چلا جائے؟ کیا اللہ کا قرب حاصل کرنا اتنا مشکل ہے، اتنا ٹف ہے کہ ہم اپنی زندگی کے تمام معاملات کو سائڈ پہ رکھ دیں اور ہم صرف آسمان کی طرف دیکھتے رہیں اور سجدوں میں گرے رہیں اور ایسے ہی اللہ کا قرب حاصل ہوگا؟ کیا اللہ کا قرب حاصل کرنا ایسا ہی ہے، اتنا مشکل ہے کہ ہم ہر سال کعبہ شریف کا چکر لگائیں، اس کا طواف کریں، اس کا حج کریں، عمرہ کریں؟ کیا اللہ کا قرب حاصل کرنا اتنا مشکل ہے؟ یا پھر
अल्लाह का क़ुर्ब हर बंदा हासिल कर सकता है और बआसानी हासिल कर सकता है, चाहे वो कारोबार में हो वो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर सकता है, चाहे वो घर में हो वो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर सकता है, चाहे वो दोस्तों के साथ हो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर सकता है। अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करना इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, इतनी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है हमारी ज़िंदगी पर कि उन्होंने हम जैसे लोगों को ये समझा दिया, हम जैसे गुनहगारों के लिए वो हदीसें बता दी कि हम किस तरीके से अल्लाह के करीब हो सकते हैं, हम किस तरीके से अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करते हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, कि अल्लाह का जिक्र करो और ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र करो। और ये जिक्र करना कितना आसान है, कुछ चंद दुआएं हैं, आप दुआएं याद करें, अल्लाह का जिक्र करें, सुभानअल्लाही व बिहम्दी, सुभानअल्लाहिल अज़ीम, सुभानअल्लाही व बिहम्दी, सुभानअल्लाहिल अज़ीम, ये अल्लाह का बहुत ही छोटा सा जिक्र है, लेकिन हदीस में आता है ये तराजू पे बहुत भारी हैं और ज़बान पे बहुत ही हल्के हैं। जब आप अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह की हम्द सना बयान करते हैं, तो अल्लाह ताला अपने उस बंदे के करीब होता है। दुआ सुभान अल्लाह व बिहम्दी अदद खल्की व रिज़ा नफ्सी व ज़ीनत अर्शी व मिदाद कलिमाती, जब आप ये अल्फाज कहते हैं आप अल्लाह के करीब होते हैं। जब आप कहते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, अल्लाह ताला का जिक्र सबसे बड़ा है, बड़ा नहीं बल्कि सबसे बड़ा है। अल्लाह का जिक्र करने से हम अल्लाह के करीब होते हैं। आप कहीं भी हों, इसके लिए कोई शर्त नहीं है, आप किस वक्त भी कर सकते हैं, अल्लाह का जिक्र अदा करें ताकि आप अल्लाह के मुकर्रब बंदों में शामिल हों। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस के अल्फाज हैं, वमा तकर्रबा इलैया अब्दी बिशैइन احب الي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه, जब बंदा अल्लाह ताला ने जो उसके ऊपर चीजें फर्ज की हैं, नमाज, रोजा, हज, जकात, तहारत, जो चीजें अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर फर्ज की हैं, जब एक बंदा, एक मुसलमान आम सा शख्स, जब वो 5 नमाजें पढ़ता है और रोजे रख लेता है, ज़कात अदा कर देता है, और अगर इस्तेआत है साल में, ज़िंदगी में एक मरतबा वो हज कर लेता है और अल्लाह की तौहीद बयान करता है, अल्लाह की वहदानियत बयान करता है, अल्लाह की हम्द व सना बयान करता है, जब वो अपने फ़राइज़ को पूरा करता है तो अल्लाह के वो करीब होता जाता है, अल्लाह से वो मोहब्बत करना शुरू कर देता है, उसके दिल में अल्लाह का क़ुर्ब और अल्लाह की मोहब्बत आनी शुरू हो जाती है। और मोमिनीन का दिल तो ऐसा होता है, जब वो एक नमाज पढ़ते हैं तो वो इंतज़ार करते हैं कि कब दूसरी नमाज आएगी, कब मैं अल्लाह के सामने हाजिर होऊंगा, कब मैं अल्लाह के सामने खड़ा होऊंगा, कब मैं अल्लाह की हम्द व सना बयान करूंगा, कब मैं अल्लाह के आगे रुकू करूंगा और कब मैं अल्लाह के आगे सजदा करूंगा। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है वस्जुद वक्तरे, सजदा करो और मेरे करीब हो जाओ। तो मोमिन का दिल ऐसा होता है, तो जब वो अल्लाह के फ़राइज़ अंजाम दे रहा होता है फिर वो अल्लाह से करीब होने लगता है, अल्लाह से मोहब्बत करने लगता है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हदीस के अगले हिस्से के अंदर कि जब वो नवाफिल पढ़ना शुरू कर देता है, जब वो प्रेफरेबल डूज़ करना शुरू कर देता है, जब वो अपने नॉर्मल रूटीन में से टाइम निकाल कर अल्लाह को सजदे करता है, तहज्जुद पढ़ता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं मोमिनीन की मिसाल ऐसी होती है, ततजाफा जुनूबहुम अनिल मज़ाजिअ यदउना रब्बहुम खौफ व तमा, कि वो अपनी कमरों को अपने बिस्तरों से अलग कर लेते हैं और रात के अंधेरों में वो अल्लाह के आगे सजदे करते हैं उम्मीद के साथ, अल्लाह से मांगते हैं वो उम्मीद के साथ, अल्लाह से पनाह मांगते हैं, अल्लाह से माफिया मांगते हैं अपने गुनाहों की, अल्लाह ताला से मांगते हैं कि अल्लाह ताला उनके रिस्क को कुशादा कर दे, तो तहज्जुद भी पढ़ते हैं और फिर नवाफिल पढ़ते हैं, सुबह के नवाफिल पढ़ते हैं, शाम के नवाफिल पढ़ते हैं, रात के नवाफिल पढ़ते हैं, तरावियां पढ़ते हैं, तहज्जुदे पढ़ते हैं और सदका करते हैं, नफली सदका करते हैं, और वो नवाफिल करता रहता है बंदा, करता रहता है, करता रहता है, और वो इतनी शिद्दत से करता रहता है कि अल्लाह ताला फरमाता है
اللہ کے رسول فرماتے ہیں حدیث قدسی ہے کہ وہ اتنے زیادہ نفل کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر میں بھی اس سے محبت کرنے لگتا ہوں, اللہ تعالیٰ پھر محبت کرنے لگتا ہے. تو جب آپ فرض ادا کرتے ہیں, آپ اللہ کے قریب ہوتے ہیں, آپ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں محبت ڈالتا ہے اپنے لیے, آپ کو دنیا کی زندگی کو چھوڑنا, قربانی دینا آسان ہو جاتا ہے. آپ کو فضول اور لغف اور فضول چیزوں کو چھوڑنا آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. آج لوگ سوال کرتے ہیں شیخ ہم سے گناہ نہیں چھوٹتے, لوگ سوال کرتے ہیں ہم سے برائیاں نہیں چھوٹتی, لوگ سوال کرتے ہیں ہم سے غیبتیں نہیں رکتی, ہماری زبانیں رکتی نہیں ہیں, ہم سے گناہ رکتے نہیں ہیں. تو میرے بھائی گناہ تو کسی سے بھی نہیں رکتے, ہر بندہ گناہ گار ہے, کل بنی آدم خطا, ہر بندہ گناہ گار ہے, ہاں کسی سے کم اور کسی سے زیادہ, لیکن بہترین وہ ہے جو اپنے گناہوں پہ ندامت کرے, بہترین وہ ہے جو شرمندہ ہو کہ میں نے یہ کام کیوں کیا, بہترین وہ ہے جو یہ کہے یار میرے منہ سے آپ کے بارے میں کچھ برے الفاظ نکل گئے تھے, میں اللہ کے لیے آپ سے معافی مانگتا ہوں. الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم, بے شک وہ لوگ سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیتے ہیں, اصلاح کر لیتے ہیں اور بیان کر لیتے ہیں. جب آپ گناہ کرتے ہیں اللہ سے توبہ کرتے ہیں, نوافل پڑھتے ہیں, تو آپ اللہ کے کیا ہوتے ہیں, آپ اللہ کے قریب ہوتے جاتے ہیں, آپ اللہ کے قریب ہوتے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرتا ہے. قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو کہا کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں, ان کنتم تحبون اللہ, اللہ بھی ان سے محبت کرو اور یہ اللہ سے محبت کرتے ہیں, فاتبعونی, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بتائی ہوئی باتوں کو فالو کریں گے, آپ کے بتائے ہوئے اخلاق کو فالو کریں, آپ کی بتائی ہوئی سنتوں کو فالو کریں, آپ کے بتائے ہوئی چیزوں کو, اچھی اچھی باتوں کو, نیکیوں کو فالو کریں, تو پھر کیا ہوگا, یحببکم اللہ, اللہ بھی ان سے محبت کرنے لگے گا. تو اگر آپ اللہ سے محبت, آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے محبت کرے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے قریب ہو, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, اپنے اخلاق اچھے کریں, اپنی سنتیں اچھے کریں, اپنے آداب اچھے کریں, صلہ رحمی کریں. آپ نبی کی اتباع کرتے جائیں گے, اچھے اخلاق پیدا کرتے جائیں گے, صلہ رحمی کرتے جائیں گے, رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات بناتے جائیں گے, پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھیں گے, لوگوں کے حقوق کا خیال رکھیں گے, حقوق العباد کا خیال رکھیں گے, لوگوں کے لیے فائدہ مند اگر آپ ثابت ہو گئے, اگر آپ ان کو قرض دینے میں فائدہ مند ثابت ہو گئے, لوگوں کے ساتھ آپ نے بھلائی کری, نبی کی اتباع کری, تو آپ سے اللہ تعالیٰ محبت کرے گا. اللہ تعالیٰ سے محبت نہیں کرے گا بلکہ وَيَغْفِرُ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو بھی بخش دے گا. تو نیک کام کریں, سنتوں کی اتباع کریں, اخلاق کے ساتھ پیش آئیں, ماں باپ کی خدمت کریں. اللہ کے تعالیٰ فرماتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو. آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ کبھی ان کو آپ بدلہ نہیں دے سکتے, کبھی بھی آپ ان کے رتبے تک نہیں پہنچ سکتے, اور جو قربانیاں انہوں نے آپ کے لیے دی ہیں کہ جب آپ چھوٹے تھے, آپ بچے تھے, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, اے اللہ, اللہ ہی نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ اپنے ماں باپ کو کس طریقے سے دعا دینی ہے. آپ اس طرح کہیں اے ہمارے رب ان دونوں پہ رحم فرما, کما ربیانی صغیرا, اور ایسے ہی رحم فرما جس طرح انہوں نے مجھ کو شفقت کے ساتھ, پیار کے ساتھ, بالکل نرم دلی کے ساتھ اور نرم مزاج کے ساتھ اور نرم لہجے کے ساتھ انہوں نے میرے ساتھ برتاؤ کیا جب میں چھوٹا تھا, انہوں نے مجھ پر سختی نہیں کری, یا اللہ تو بھی ان پر ایسے ہی رحم فرما. جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرنے لگتا ہے, سوچیں کہ ہمارا رب ہم سے محبت کر, اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کر, ہم گنہ گار, ہم خطا کار, ہم ایک چھوٹی سی مخلوق, ہم, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان کے بارے میں لم یکن شیء مذکورا, تمہاری حیثیت کیا, تم تو کوئی چیز ہی نہیں تھے, اللہ نے تم کو وجود دیا ہے, اللہ تم کو وجود میں لے کر آیا ہے. سوچیں وہ رب جو ہمیں خود اس نے تخلیق کیا, وہ ہم سے محبت کرتا ہے, تو پھر کیا ہی بات ہے. ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
अल्लाह की मोहब्बत के बारे में कि अगर अल्लाह किसी से मोहब्बत करता है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इदा अहब्बा अब्दन, जब अल्लाह अपने बंदे से मोहब्बत करता है किसी बंदे से, दआ जिब्रील, अल्लाह ताला जिब्रील को पुकारता है। अल्लाह ताला जिब्रील अलैहिस्सलाम वो रूहुल अमीन, फरिश्तों के सरदार जिब्रील जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लेकर नाजिल होते थे, वो फरिश्ता जो अल्लाह के मुतरफ फरिश्तों में से जिब्रील है, जिब्रील को अल्लाह ताला आवाज देते हैं, पुकारते हैं, सुम्मा युनादी, अल्लाह ताला फरमाता है इन्नी उहिब्बु फुलानन, ए जिब्रील मैं फला बंदे से, ये जो मेरी मखलूक में से इंसानों में से ये जो बंदा है जो मेरी बहुत इबादत करता है, ए जिब्रील मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इससे मोहब्बत करो। अल्लाह कहता है मैं जिससे मोहब्बत करता हूँ जिब्रील तुम पर भी है कि तुम भी इससे मोहब्बत करो, तुम भी इससे मोहब्बत करो। देखें एक तरफ, फिर जिब्रील ने क्या जवाब दिया, जिब्रील कहते हैं, जिब्रील भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं और जिब्रील एक आवाज देते हैं, आसमानों के अंदर आवाज देते हैं और जिब्रील कहते हैं कि अल्लाह ताला फला से मोहब्बत करता है तो जितने भी फरिश्ते हैं तुम सब भी उस शख्स से मोहब्बत करो जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है। सिर्फ अल्लाह ताला अगर किसी से मोहब्बत कर ले, अल्लाह ताला उसका क्या रिगार्ड रखता है, अल्लाह फरिश्तों से भी कहता है तुम भी इससे मोहब्बत करो, तमाम के तमाम फरिश्ते उससे भी मोहब्बत करने लगते हैं और फिर जमीन के अंदर उसके साथ अल्लाह ताला ऐसे मामला फरमा देता है, जमीन के अंदर उसके साथ अल्लाह ताला ऐसे मामला फरमा देता है। गौर से सुनिएगा, बहुत जरूरी चीज है इस बात को जानना, जो लोग कहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हम अल्लाह को पुकारते रहते हैं, हम अल्लाह को पुकारते रहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, तो मेरे भाई अल्लाह का जिक्र करें, अपने गुनाहों की तौबा करें, देखें अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है। अल्लाह कह रहे हैं जब मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ, मैं जिब्रील को हुक्म देता हूँ कि जिब्रील भी उससे मोहब्बत करें, फिर जिब्रील जब उससे मोहब्बत करते हैं तो जिब्रील और फरिश्तों को हुक्म देते हैं, वो तमाम के तमाम फरिश्ते उस शख्स से मोहब्बत करें, और अल्लाह ताला फरमाता है, हदीस में आता है कि ज़मीन के अंदर उसके लिए ऐसे मामलात कर दिए जाते हैं, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि ज़मीन के अंदर उसके लिए ऐसे मामलात कर दिए जाते हैं कि वो उसके लिए आसान हो जाते हैं और कबूल होने लगते हैं, वो हर चीज़ें मामला उसके लिए आसान होने लगती हैं, लोग उसके लिए लोग सुम्मा युज़ाउ लहुल क़ुबूल फिल अर्ज़, और फिर लोग उसके लिए मामला ज़मीन के अंदर दुनिया के अंदर उसके कारोबार के अंदर उसके घर के अंदर उसके रिश्तों के अंदर उसकी पढ़ाई के अंदर उसके तमाम मामलात में उसके माल में हर चीज़ में उसके लिए आसानी कर दी जाती है और वह अल्लाह के करीब हो जाता है। और इसी के बरक्स अगर अल्लाह किसी से नफरत कर ले, अगर अल्लाह किसी से बुग्ज रखना शुरू हो जाए, अल्लाह बचाए हमें कि अल्लाह ताला हमारे कोई ऐसे अमल हो कि अल्लाह ताला हमसे बुग्ज रखे, अल्लाह की पनाह है कि अल्लाह ताला हमसे बुग्ज रखे, लेकिन अल्लाह कहता है कि ऐसा शख्स जिससे अल्लाह बुग्ज रखता है, जिससे अल्लाह बुग्ज रखने लगता है, तो फिर अल्लाह ताला जिब्रील को इसी तरह जिब्रील को अल्लाह ताला फरमाता है कि जिब्रील मैं फलां से बुग्ज रखता हूँ, जिब्रील ये फला बंदा मुझे पसंद नहीं है, ये फला बंदा मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ये नेक नहीं है, ये बुरा बंदा है, तो तुम भी इससे बुग्ज रखो। फिर जिब्रील भी फिर उससे बुग्ज रखने लगते हैं। बहरहाल एक और हदीस में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक और हदीस के अंदर इन्नल्लाह तबारक व तआला मलाइका, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन्ना लिल्लाहि तबारक व तआला मलाइका सियारतन, कि अल्लाह ताला के कुछ ऐसे फरिश्ते हैं अल्लाह ताला के जो जमीन में चक्कर लगाते हैं, जो लोगों के दरमियान उठते बैठते हैं, घूमते फिरते हैं, जो देखते हैं लोगों को, जो उनके दरमियान चक्कर लगाते हैं, और जब वो जमीन पर घूम रहे होते हैं तो वो तलाश करते हैं कि कौन सी महफिल ऐसी है, कौन सी जगह ऐसी है जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा हो, वो कौन सी महफिल ऐसी है जहाँ पर दर्स व तदरीस हो रही हो, वो कौन सी महफिल ऐसी है जहाँ पर अल्लाह का नाम लिया जा रहा हो, वो कौन सी महफिल ऐसी है जहाँ पर लोग अल्लाह को याद कर रहे हों, अल्लाह के कुरान की तालीम दे रहे हों, अल्लाह के कुरान की तालीम दे रहे हों, हदीस की तालीम दे रहे हों,
نبی کی حدیثیں پڑھی جا رہی ہوں, اللہ کی حمد و ثنا بیان کی جا رہی ہو, فرشتے تلاش کرتے ہیں ایسی محفلوں کو, فرشتے جہاں پہ درس دیے جا رہے ہوں, جہاں پہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر ہو رہا ہو, جہاں پر لوگوں کو اچھائی کی طرف بلایا جا رہا ہو اور برائی سے روکا جا رہا ہو, جہاں پہ لوگوں کے اخلاق اور ان کے کردار کو اچھا بنایا جا رہا ہو, جہاں پہ اللہ کو یاد کیا جا رہا ہو, اس کی تسبیح اس کی حمد بیان کی جا رہی ہو, تو فرشتے ایسی محفل تلاش کرتے ہیں, اور جب ان کو ایسی محفل مل جاتی ہے تو وہ ان محفلوں کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں, اور پھر ایک کے اوپر ایک فرشتے اس طرح فرشتے اس کو ایسے ڈھانپ لیتے ہیں کہ آسمان و زمین کی جتنی بھی جگہ ہے وہ اس محفل کو ڈھانپ لیتی ہے, فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں اس محفل کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, بہترین وہ ہے جو قرآن خود بھی سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے, کیونکہ درس و تدریس ایک ایسا عمل ہے, علم کو سیکھنا اور اس کو سکھانا ایک ایسا عمل ہے جو اللہ کو بھی قریب کرتا ہے, اللہ کے فرشتوں کو بھی قریب کرتا ہے, اللہ کی رحمت کو بھی, اللہ کی برکتوں کو بھی قریب کرتا ہے. تو میں آپ سے کہتا ہوں, یہ کوئی نہ کوئی ایسے دروس ایسے لیکچرز اپنی زندگی کے اندر روٹین بنائیں, علم حاصل کریں, دین کا علم حاصل کریں, قرآن سیکھیں, حدیث سیکھیں, دین کو سیکھیں, اپنے آپ کو اس دین سے جوڑیں. ڈیلی نہیں کر سکتے, مشکل ہے, اگر ڈیلی آپ کی بہت بزی لائف ہے تو ہفتے میں ایک دن کریں, ہفتے میں ایک دن نہیں کر سکتے تو مہینے میں ایک دن کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا ایک صحابی نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل, اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل جو اللہ کو جو پسند ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کو لمبے چوڑے عمل پسند نہیں ہے کہ جوش آیا اور لمبی لمبی قرأت کر لی اور پورا قرآن پڑھ لیا اور لمبی لمبی جو ہے نا رکعتیں پڑھ لیں. اللہ کو یہ تو ہے ہی ایک نیک عمل, لیکن اللہ کو جو سب سے زیادہ محبوب ہے وہ ہے اجومھا و ان طلا, سب سے محبوب عمل جو اللہ کے نزدیک ہے وہ کیا ہے؟ کہ انسان اس عمل کو معمول بنا لے, وہ کنسسٹنٹ کرے, اگر چاہے چھوٹا سا ہی کیوں نہ ہو. دیکھیں کتنی چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں ہم کر سکتے ہیں. انسان گھر سے باہر نکلے, ایک فقیر کو کھانا کھلا دے, ڈیلی وہ ایک تھوڑا سا کھانا کھلا دے, کسی کے لیے بھلائی کر دے, کسی کو صدقہ کر دے, صبح گھر سے باہر نکلے وہ صدقہ کر دے, صبح گھر سے باہر نکلے کسی کے ساتھ نیکی کر دے, صبح گھر سے باہر نکلنے سے پہلے ماں باپ کو سلام دعا کرے, ماں باپ کی خیریت پوچھے, ماں باپ کے پاس جائے, ماں باپ کے پاس بیٹھے. تو کتنے ہی ایسے چھوٹے چھوٹے عمل ہوتے ہیں, کتنے ہی ایسے چھوٹے چھوٹے عمل ہوتے ہیں جو ہم ڈیلی بیسس پر کر سکتے ہیں, اور یہی وہ عمل ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ادومھا و ان طلا, کہ اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ پسندیدہ جو عمل لگتے ہیں وہ کنسسٹنٹ ہوں, وہ چھوٹے ہی کیوں نہ ہوں لیکن کنسسٹنٹ ہوں, وہ ڈیلی بیسس پر ہوں, وہ کنسسٹنٹ کرتا رہتا ہو, چلتا رہتا ہو. آپ گھر سے باہر نکلیں, لوگوں کے ساتھ اچھائی کریں, لوگوں کو سلام کریں, لیکن کنسسٹنسی ہو اس کے اندر. ماں باپ کو دعائیں دے کر نکلیں, ماں باپ کی خیر خیریت پوچھ کر نکلیں, ان کو سلام کر کے نکلیں, کنسسٹنٹ ہو. کسی ایک کو کھانا کھلا دیں لیکن کنسسٹنٹ کھلائیں. تو یہ چھوٹا عمل ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرنے لگتا ہے ایسے بندے سے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب فرشتے اس محفل کو ڈھانپ لیتے ہیں, جب وہ محفل, ہم حدیث کی طرف آ رہے ہیں جو پچھلی حدیث جو ہماری چل رہی تھی, کہ فرشتے اس محفل کو ڈھانپ لیتے ہیں, پھر سنیں آگے کیا ہوتا ہے. جب وہ محفل ختم ہو جاتی ہے, جب وہ اللہ کا ذکر کر چکے ہوتے ہیں, جب وہاں پہ قرآن سیکھا اور سکھایا جا چکا ہوتا ہے, تب وہ فرشتے دوبارہ اللہ کی طرف جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں. پھر اللہ سے جب وہ ملاقات کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے, فَيَسْأَلَهُمُ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے, ہاں بھائی تم زمین پر تھے, میں کیا کر رہے تھے میرے بندے, کیا کر رہے تھے میرے بندے, ذرا بتاؤ تو صحیح. اللہ حالانکہ سب سے زیادہ جانتا ہے, اللہ جانتا ہے وہ کیا کر رہے تھے, اللہ جانتا ہے ان کا ذکر کیا تھا, اللہ جانتا ہے ان کے اعمال کیا تھے, اللہ جانتا ہے ان کے افعال کیا تھے, وہ کیا پڑھا رہے تھے, کیا سیکھ رہے تھے, سب جانتا ہے اللہ تعالیٰ. پھر بھی فرشتوں سے پوچھتا ہے اللہ تعالیٰ کیا کر رہے تھے میرے بندے, ذرا بتاؤ.
अल्लाह ताला सवाल करता है, फरिश्ते जवाब देते हैं, अल्लाह वो तेरी तस्बीह बयान कर रहे थे, युसब्बिहूनक या अल्लाह वो तेरी तस्बीह बयान कर रहे थे, युकब्बिरूनक या अल्लाह वो तेरी बड़ाई बयान कर रहे थे। तस्बीह अल्लाह ताला की सना बयान करना, ऐ अल्लाह तू पाक है, ऐ अल्लाह तू पाक है, ऐ अल्लाह तेरे लिए ही तमाम तारीफात हैं, सुभानअल्लाह व बिहम्दी सुभानअल्लाहिल अज़ीम, सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। या अल्लाह वो तेरी तस्बीह बयान कर रहे थे, या अल्लाह वो तेरी पाकी बयान कर रहे थे, या अल्लाह वो तेरी किबरियाई बयान कर रहे थे, या अल्लाह वो तुझे बड़ा मानते थे, या अल्लाह वो कहते थे, या अल्लाह वो कह रहे थे कि हम फकीर हैं, अल्लाह तू गनी है, हम नाकिस हैं, या अल्लाह तू कामिल है, या अल्लाह हमें इल्म नहीं लेकिन तू सब जानने वाला है। या अल्लाह वो तेरी बड़ाई बयान कर रहे थे, या अल्लाह वो तेरे इल्म कामिल की तारीफ कर रहे थे, या अल्लाह वो तेरी तारीफ कर रहे थे, तेरी बड़ाई बयान कर रहे थे। और फरिश्ते आगे कहते हैं, या अल्लाह वो तेरी तहलील कर रहे थे, या अल्लाह वो कह रहे थे तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू ही इबादत के लायक है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अल्लाह तू अकेला है, तू वहदहु ला शरीक है, तेरी जैसी कोई मिसाल नहीं, लैसा कमिस्ली शय, या अल्लाह तू अकेला है, तू वहदहु ला शरीक है, या अल्लाह तेरे जैसे कोई मिसाल नहीं, या अल्लाह ना ही तेरा कोई बेटा है और ना ही तू किसी का बेटा है, या अल्लाह तू अकेला है और हमेशा से तू जिंदा है और हमेशा तू जिंदा रहने वाला है। या अल्लाह वो तेरी तहलील बयान कर रहे थे, या अल्लाह वो सवाल कर रहे थे तुझसे, वयसलूनका, और क्या कर रहे थे, या अल्लाह वो तुझसे सवाल कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमाता है फरिश्तों से, मुझसे सवाल कर रहे थे, किस चीज का सवाल कर रहे थे मेरे बंदे। देखें जहां अल्लाह की महफिल होती है, अल्लाह ताला किस तरह उनके बारे में पूछता है। अब देखें इंशाल्लाह हम भी उम्मीद करते हैं कि हम आपको दर्द दे रहे हैं, आप दर्द सुन रहे हैं, अल्लाह ताला हमारा भी जिक्र करेगा। अल्लाह कितनी शर्फ की बात होगी, कितने फख्र की बात होगी हमारे लिए कि जो लोग दीन सुनते हैं सुनाते हैं, जो इन पढ़ते हैं पढ़ाते हैं, अल्लाह ताला उनका फर्श वालों का जिक्र अर्श पर, वो तो क्या ही बात है। अल्लाह ताला अपने दरबार में अपनी महफिल में हमारा जिक्र कर रहे हैं फरिश्तों से, और फरिश्ते लेकर जा रहे हैं हमारी बातें, फरिश्ते सुन रहे हैं। इंशाल्लाह हम भी अल्लाह से उम्मीद करते हैं और अल्लाह भी हमें अपने उन महबूब बंदों में शामिल करे कि जिसमें अल्लाह ताला हमारा भी जिक्र करे। तो अल्लाह ताला फरमाता है वो क्या सवाल कर रहे थे, यसअलूनका, किस चीज का सवाल कर रहे थे वो, वमाज़ा यसअलूनी, वो किस चीज का सवाल कर रहे थे मुझसे। फरिश्ते कहते हैं कालू यसअलूनका जन्नतक, अल्लाह वो तो तेरी जन्नत का सवाल कर रहे थे, जन्नत का सवाल कर रहे थे मेरी, क्या कह रहे थे वो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत अल-फिरदौस, या अल्लाह वो तो जन्नत मांग रहे थे, या अल्लाह वो तो कह रहे थे कि हमें जन्नतों में दाखिल फरमा, या अल्लाह वो तो कह रहे थे कि हमें जन्नतों की नेमत अता फरमा, या अल्लाह वो तो ये कह रहे थे कि हमें जन्नतिन तजरी मिन तहती अल-अनहार, हमें उन जन्नतों का वारिस बना, या अल्लाह हमें उन जन्नतों में जगह अता फरमा, या अल्लाह हमारे लिए जन्नत में जाने का रास्ता आसान कर दे। तो अल्लाह ताला पूछते हैं वो जन्नत के बारे में सवाल कर रहे थे, तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है जन्नत देखी है उन्होंने, जन्नत देखी है उन्होंने, जो जिस महफिल में जिक्र हो रहा था जन्नत का, वो जन्नत के बारे में सवाल कर रहे थे, दुआएं कर रहे थे, मुझसे कह रहे थे कि अल्लाह हमें तो जन्नत में दाखिल कर दे, क्या उन्होंने जन्नत देखी है मेरी, क्या वो जानते हैं कि जन्नत कैसी है। फरिश्ते कहते हैं अल्लाह उन्होंने तो नहीं देखी। अल्लाह फिर कहता है अगर वो जन्नत देख लेते तो फिर क्या ही बात थी, अगर अभी जन्नत देखी नहीं है, सिर्फ अल्लाह ताला ने जन्नत के बारे में इल्म दिया है हमें, अभी तो हमने देखी भी नहीं है, अभी तो उन लोगों ने देखी भी नहीं है जन्नत, फिर वो ऐसे सवाल करते हैं, अगर वो जन्नत देख ले तो फिर क्या ही बात है। फिर फरिश्तों से अल्लाह ताला, फिर फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह वो तो पनाह मांग रहे थे, वो तो कह रहे थे कि अल्लाह हमें दूर कर दे, अल्लाह हमें फला चीज से दूर कर दे। अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछता है दूर कर दे, किस चीज से दूर कर दे, किस चीज से दूर कर दे। फरिश्ते कहते हैं या अल्लाह वो तो कह रहे थे कि अल्लाह तू हमें जहन्नुम से बचा ले, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, अल्लाह ताला वो कह रहे थे अल्लाह हमें तू जहन्नुम से बचा ले, मिन अज़ाबिल क़ब्र, मिन अज़ाबिल जहन्नम, या अल्लाह तू मिन अज़ाबिल जहन्नम, अल्लाह तू हमें जहन्नुम के अज़ाब से बचा ले, या अल्लाह तू हमें आग के अज़ाब से बचा ले,
या अल्लाह हम तुझसे डरते तो हमारे गुनाहों को माफ करते, कहीं हम ऐसे ना हो जाएं कि तू हमें जहन्नुम में डाल दे, इन जहन्नम कानत मिरसादा, कि अल्लाह की जहन्नुम ऐसी है, सख्त है वो। अल्लाह ताला फिर फरिश्तों से सवाल करता है, क्या उन्होंने जहन्नुम देखी है? क्या देखी है उन्होंने जहन्नुम अपनी आंखों से? क्या उन्होंने महसूस किया है जहन्नुम को? फरिश्ते कहते हैं, नहीं अल्लाह, उन्होंने तो जहन्नुम देखी ही नहीं है। फिर अल्लाह ताला कहता है कि अगर वो देख लेते तो फिर क्या ही वो पनाह, क्या ही बात थी, वो किस तरह पनाह मांगते, उनकी पनाह में जान आ जाती। फिर जब वो जहन्नुम से भी पनाह मांग चुके होते हैं, फिर फरिश्ते अल्लाह ताला फरमा, फिर फरिश्ते कहते हैं वयस्तगफिरूनका, अल्लाह वो तुझसे अपने गुनाहों की बख्शिश तलब कर रहे थे। एक तरफ देखें, एक तरफ इबलीस है, उसने गुनाह किया, उसने कहा अल्लाह मैं, ऐ मेरे रब, मैं इसको सजदा नहीं कर सकता, मैं आदम को सजदा नहीं कर सकता। अल्लाह ने कहा वयस्कुलना लिल मलाइकति सुजूदु लि आदम फसजदु इल्ला इबलीस, इबलीस ने सजदा नहीं किया, अबा वस्तकबरा, उसने इनकार किया, उसने तकब्बुर किया, इबलीस से गुनाह हुआ, इबलीस ने तकब्बुर कर दिया अपने गुनाह पे कि उसने अपने ही खालिक की, उसने अपने ही पालने वाले की, उसने अपने ही रब की हुक्म को ठुकरा दिया, उसने अपने ही रब के हुक्म को ठुकरा दिया, और बजाय इसके कि वो नदामत करता, उसको शर्म और हया होती, उसको उसको अल्लाह के अजाब का डर होता, वो माफी मांग लेता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसने क्या किया, अबा वस्तकबर, उसने तकब्बुर किया। खलक़तनी मिन नार व खलक़तहू मिन तीन, अल्लाह तूने मुझे आग से बनाया है और उसको मिट्टी से बनाया है, मैं कैसे सजदा कर दूँ उसको, मैं तो बहुत बड़ा हूँ, मैं तो बहुत कोई चीज़ हूँ, अल्लाह तूने मुझे पैदा किया है, मैं तो आग से पैदा किया गया है मुझको, मैं कैसे सजदा कर दूँ उसको। अल्लाह ताला ने उसके लिए रुसवाई लिख दी। लेकिन जब आदम अलैहिस्सलाम से, जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा वला तक़रबा हाज़िहि शजरा फ़तकूना मिनज़्ज़ालिमीन, तो आदम अलैहिस्सलाम से जब वो काम हुआ, जब हमारे बाप से वो काम हुआ, बाबा आदम अलैहिस्सलाम से, तो उन्होंने क्या कहा, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ऐ अल्लाह हमसे ज़ुल्म हो गया, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना, ऐ अल्लाह अगर तू माफ़ नहीं करेगा, व इन लम तग़फिर लना व तरहमना, और अल्लाह तेरी रहमत नहीं होगी, तू रहम नहीं करेगा हम पर, लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, अल्लाह हम तो खसारा उठाने वालों में से हो जाएगा। तो अल्लाह के नेक लोग अपने गुनाहों पे गुनाह हो जाते हैं, मैंने पहले भी कहा था, लेकिन अल्लाह के जो नेक लोग होते हैं वो गुनाहों पे गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, वो गुनाहों पर नदामत का एहसास होता है उनको कि अल्लाह हमसे गुनाह हो गया, तो जब वो अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं यस्तग़फिरूनका, फरिश्ते कहते हैं अल्लाह वो तुझसे माफ़ी तलब कर रहे थे, अल्लाह फरमाता है कद गफरत लहू तद गफरतु लहुम, मैं बख्श दूंगा उनको, अल्लाह ने ये नहीं कहा, अल्लाह के रसूल ने हदीस के जो अल्फाज है वो ये नहीं कि मैं उनको बख्श दूंगा, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कद गफरतु लहुम, मैं बख्श चुका उनको, उनके लिए बख्शिश हो चुकी, वो पास हो चुके, फाइन खत्म, गुनाह खत्म हो चुके उनके, मैं बख्श चुका, मैं मिटा चुका उनके गुनाहों को, फअअतीतुहुम मा सअलू, और सिर्फ मैंने उनके गुनाहों को नहीं मिटाया, बल्कि मैंने उनको वो कुछ दे दिया, वो कुछ अता कर दिया जिसका, और मैं अता कर दूंगा और अता करता रहूंगा और हमेशा हमेशा करता रहूंगा जब जिस चीज का भी वो मुझसे सवाल करेंगे। वह अजर तुहम मिनमस्तजारू, और मैं उससे पनाह में उनको लेता रहूंगा, उससे मैं उनको बचाता रहूंगा जिस चीज का वो मुझसे, जिसकी बचत वो मुझसे मांगते रहेंगे। فَيَقُولُونَ رَبِّ فِيهِمْ فُلَانٌ عَبْدٌ خَطَّاءٌ, अब हदीस के अंदर एक बहुत ही ज़बरदस्त सा नुक्ता, फरिश्तों ने देखें फिर क्या कहा, फरिश्तों ने कहा या अल्लाह उनके अंदर एक ऐसा बंदा है जो बहुत गुनहगार था, वो महफिल तो बहुत नेक लोगों की थी, बड़े बड़े उलमा और बहुत बड़े बड़े सालिहीन और बहुत बड़े बड़े नेक लोग बैठे हुए थे, या अल्लाह वो तो बहुत तेरे कुर्बत वाले लोग बैठे हुए थे, या अल्लाह उनमें जो है ना एक बड़ा गुनहगार बंदा आ गया, एक ऐसा बंदा आया अब्दुल खत्ताउन, जो गुनहगार नहीं, जो सख्त गुनहगार था, जो एक ऐसा बंदा था तेरा जो बहुत ज्यादा गुनहगार था, जो इसराफ कर चुका था,
जो गुनाहों में इतना आगे निकल चुका था कि लौटने की कोई उम्मीद ही नहीं दिखती, या अल्लाह वो खत्ताउन शिद्दत के साथ बहुत गुनहगार थे, या अल्लाह वो उसका क्या होगा, वो भी उस महफिल में था। अल्लाह ने कहा इन्नमा मर्रा फजलसा माहुम कौल, या अल्लाह वो तो सिर्फ उस महफिल के पास से गुजर रहा था। फरिश्ते क्या कह रहे हैं, हदीस में आते हैं फरिश्ते कह रहे हैं इन्नमा मर्रा, वो तो गुजर रहा था उनके पास से, वो तो वहां से बस गुजर रहा था फिर उनके साथ बैठ गया। या अल्लाह उसके साथ क्या मामला है आपका, उसके साथ क्या होगा, वो तो बहुत गुनहगार था, क्या उसके लिए भी वही उसूल है, क्या वो भी आपकी मोहब्बत का हिस्सा है, क्या वो भी उसको आप जहन्नुम से आजादी दे देंगे, क्या उसको भी आप जन्नत में डाल देंगे, क्या उसका भी आप जिक्र करेंगे, या ना उसके बारे में भी ऐसा है कि आप वो जो सवाल करें आप उसको अता करेंगे। अल्लाह ताला फरमाता है قال فيقول فيقول وله غفرتهم القوم, अल्लाह ताला कहता है मैंने उसको भी माफ कर दिया। हुम القوم ये ऐसी कौम है, ला यश्का बिहिम जलीसुहुम, कि वो ऐसी कौम के साथ उठना बैठना है उसका कि जब वो उनमें बैठेगा तो वो उन्हीं में से हो जाएगा। अल्लाह ताला उनकी रहमत से उनकी उनके आमाल की वजह से अल्लाह ताला उसे भी माफ करवा देगा। अगर देखें गुनाह इंसान कितना भी कितने भी ज्यादा कर ले अल्लाह की रहमत से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. الله تعالى نے کہا اپنے نبی سے کہہ دیجئے يا عبادي الذين أسرفوا, اے میرے بندوں, وہ بندے جو اسراف کر چکے ہیں, نیک بندوں کا ذکر نہیں کیا اللہ نے, अल्लाह ने कहा जो गुनाहों में तजावुज कर चुके हद से, असरफू अला अनफुसिहिम, जो इस अपने नफ्सों पर जुल्म कर चुके हैं, जो बर्बाद कर चुके हैं, जो बर्बाद हो चुके हैं गुनाहों में, असरफू अला अनफुसिहिम, अल्लाह ने आगे क्या कहा, ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत इतनी वसी है कि तुम उससे मायूस कभी नहीं होगा। ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, तुम इतने सारी जिंदगी तुम गुनाहों में पड़े रहो और अल्लाह के आगे एक आंसू का कतरा गिरा के कह दो अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, मैं दिल से तुझसे माफी मांगता हूं, या अल्लाह मैं इस गुनाह से तौबा करता हूं, या अल्लाह मैंने सारी जिंदगी गुनाह किए, सिर्फ एक आंसू अल्लाह को चाहिए, सिर्फ एक आंसू, और आप ये कह दें कि अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, मुझे दुआ मांगनी नहीं आती अल्लाह, मुझे तो अपने गुनाहों को याद करते हुए भी शर्म आती है, या अल्लाह मुझसे तो ऐसे ऐसे गुनाह हो गए हैं, या अल्लाह मैंने तो ऐसी ऐसी बदकारियां हो गई हैं मेरे साथ, या अल्लाह मेरे साथ ऐसे ऐसे मामलात हो गए हैं, या अल्लाह मैंने तो तुझे नाराज करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, ए मेरे रब मैं तुझसे एक ही दुआ करता हूँ अल्लाह तू मुझे माफ कर दे। अल्लाह ताला से आप माफी मांगेंगे जितनी भी जिंदगी गुजरी, रमजान का महीना है, एक ही दुश्मन है आपका, वो आपका नफ्स है, सिर्फ आपका नफ्स जो आपको सिर्फ और सिर्फ माफी से रोक रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने रमजान में इस नियत से प्याम कर लिया कि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श दे, ईमान के साथ एहतसाब के साथ उसने इस तरह नियत के साथ उसने रमजान के रोजे रखे, उसने क़याम किया, उसने नमाजें पढ़ी, वो अल्लाह के आगे रोया, अल्लाह ताला उसके तमाम के तमाम गुनाहों को बख्श देता है, अल्लाह ताला माफ कर देगा आपको। रमजान का महीना एक ऐसा महीना है जो अल्लाह ताला हमें मौका देता है, नेक लोगों के लिए अजर तो है ही है, लेकिन जो गुनहगार हैं, जिनसे सब्र नहीं होता, जो गुस्से में बहुत ज़्यादा आगे निकल जाते हैं, जिनको उन लोगों का एहसास नहीं होता जिनके पास दो वक्त की रोटी नहीं है, जिनको गरीबों का एहसास नहीं होता, रमज़ान तो उन लोगों के लिए है। रमज़ान तो एक तो नेक लोग नेकी तो कर रहे हैं, वो रोज़े भी रख रहे हैं, वो जिक्र असकार भी कर रहे हैं, वो सहरी भी कर रहे हैं, लेकिन वो लोग जो जिनको मुश्किल लगता है अल्लाह की तरफ आना, जो ये गुमान करते हैं कि कहीं अल्लाह हमसे इतना नाराज तो नहीं होगे कि अल्लाह ताला हमें कबूल ही नहीं करेगा, तो रमज़ान एक बहुत अच्छा मौका है आप जैसे लोगों के लिए, हम जैसे लोगों के लिए, कि हम अल्लाह से माफ़ी मांगें और अल्लाह से रुजू करें और वादा करें अपने आप से कि रमज़ान के बाद मैं ये वाला भी गुनाह मैं बहुत किया करता था, आइंदा मैं ये गुनाह नहीं करूँगा, मैं फला गुनाह किया करता था, मैं फला के मैंने कर्ज खाए हुए, फला को मैंने परेशान किया हुआ है,
फला पड़ोसी मुझसे परेशान है, फला की गीबत मैं करता रहता हूँ, मेरे अंदर गीबत की आदत आ गई है, मेरे अंदर चुगली की आदत आ गई है, मेरे अंदर नाहक पैसा खाने की आदत आ गई है, मैं किसी का नाहक माल खा लेता हूँ, या अल्लाह मैं तेरे लिए वादा करें आप अल्लाह से कि अल्लाह इस रमज़ान के बाद मैं कोई कुछ नहीं ज़्यादा नहीं बल्कि अल्लाह कोई एक गुनाह मैं ज़रूर मैं तेरे लिए छोड़ूंगा। क्या पता वो एक गुनाह की वजह से अल्लाह ताला आपको तौफीक दे दे कि अल्लाह ताला आपके तमाम गुनाहों को बख्श दे, आप तमाम गुनाहों से रुजू कर लें, लेकिन इनिशिएटिव लें, स्टेप लें, अल्लाह की तरफ जाएं, अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को दरगुजर कर दे, और सबसे बड़ी बात अल्लाह ताला हमको अपने मुकर्रब बंदों में शामिल कर दे। सजदा करें अल्लाह के आगे, रोएं अल्लाह के आगे, तहज्जुद में दुआएं मांगें अल्लाह के आगे, माँ बाप की खिदमत करें, कुरान पढ़ें, कुरान सीखें और कुरान को सिखाएं, अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह की तहलील बयान करें, अल्लाह की किब्रियाई बयान करें, अल्लाह का जिक्र करें, यकीनन अल्लाह ताला इन आमाल के बदले अल्लाह ताला आपको अपनी मोहब्बत से नवाजेगा। और जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत करता है तो याद रखिएगा अल्लाह ताला उसके रिस्क को भी कुशादा कर देता है, अल्लाह ताला उसके लिए भलाइयाँ कर देता है, अल्लाह ताला उसको तमाम अच्छे रस्तों में चला देता है, अल्लाह ताला उसके ज़िंदगी की मुश्किलात जो उस पर तंग हुई है ना ज़िंदगी, वो कर्जों में डूबा हुआ है, वो गमों में डूबा हुआ है, किसी के साथ कोई मसला है, किसी के साथ कॉन्शियसनेस, अगर आप जिस तरह आप ख्याल रखते हैं ना कि आपसे कोई बुराई ना हो जाए, जिस तरह अगर आप कोई नुकसान ना पहुंचा ले अपने आप को, आपका दिमाग चलता रहता, कॉन्शियस हो जाए हर चीज के मामले में। देखिए आजकल के लोग हैं वो खाने के मामले में बहुत कॉन्शियस है कि अगर मैं ये खा लूंगा तो मेरा फैट बढ़ जाएगा, ये इतने कार्ब्स हैं, ये इतना ये है। अगर यही कॉन्शियसनेस अगर आप अल्लाह के लिए ले आए कि अगर मैं ये कर लूंगा अल्लाह मुझसे नाराज हो जाएगा, अगर मैं ये कर लूँगा अल्लाह मुझसे दूर ना हो जाए, अगर मैं ये कर लूँगा अल्लाह कहीं मुझसे नाराज ना हो जाए, तो अगर ये कॉन्शियसनेस आप अपने अंदर ले आएंगे, अल्लाह का डर पैदा कर देंगे हर काम करने से पहले, अल्लाह ताला आपके लिए एक रास्ता बना देगा बाहर निकलने का। वह रज़ुकुम मिन हैसु ला यहतसिब, और अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से नेमत अता करेगा, ऐसी जगह से रिस्क अता करेगा जहाँ से आप सोच भी नहीं सकते थे। तो अल्लाह से दुआ है जो भी इसमें गलती थी वो मेरी कम इल्मी थी, वो मेरी ही तरफ से थी, और जो इसमें भलाई थी वो अल्लाह की तरफ से थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।